हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके लिए सर्दी स्पेशल अदरक का हलवा की रेसिपी लेकर आई हूँ। सर्दी में इसे खाने से सर्दी, जुकाम, खांसी में काफ़ी लाभदायक होता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे आप कम मात्रा में अपने बच्चों को भी दे सकते हैं और ये बच्चे को भी खूब पसंद आती है क्योंकि ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए आज की स्पेशल रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये कच्चा चावल लिए हैं, जिसे अच्छे से 2 से 3 पानी से अच्छे से धुल के और इसे हम 2-3 घंटे के लिए भिगो के पहले से रख लिए थे। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे चाहिए होगा, यहाँ पे मैंने ये 50 ग्राम अदरक लिए, जिसे अच्छे से छिल के ऐसे छोटे छोटे पीस में काट लिए हैं। कुछ ड्राई फ्रूट्स जिसमें ये काजू वगैरह है, ये ऑप्शनल नहीं, अगर आप चाहिए तो ले सकते हैं या भी नहीं भी ले सकते हैं। और यहाँ पे ये मैंने कलौंजी ली है, आप सभी को पता है कलौंजी सर्दियों में कितना ज़्यादा लाभदायक होती है। और यहाँ पे मैंने ये आधी छोटी चम्मच हल्दी लिए हैं, आधी छोटी चम्मच यहाँ पे मैंने जीरा लिए हैं, 3 हरी इलायची लिए हैं और ये 150 ग्राम गुड़ है। सभी को पता है गुड़ खाना सर्दियों में काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होता है। तो चलिए बनाते हैं। तो बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये मिक्सर जार लिए हैं और इसमें हम ये थोड़ा थोड़ा करके चावल डाल के इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो इसे ध्यान रखिएगा कि इसे बारीक नहीं पीसना है, ज़्यादा पतला, हम इसे दरदरा टाइप से पीसेंगे। तो यहाँ पे हमारा चावल पीस चुका है, आप देख सकते हैं ये एकदम दरदरा टाइप से है। तो इसी तरह सारा चावल पीस लेंगे यार अच्छे से। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारा चावल को अच्छे से पीस लिए हैं। तो अब हम यहाँ पे अदरक पीसेंगे। तो अदरक को भी ज़्यादा पतला नहीं करना है, हम इसे भी हल्का सा दरदरा ही रखेंगे। तो इस तरह से अदरक को अच्छे से हम यहाँ पे पीस लिए हैं। ये देखिए ये भी दरदरा टाइप से हमारा अदरक भी। तो चलिए अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे गुड़ को भी अच्छे से इस तरह से देखिए क्रश करके तोड़ लिए हैं अच्छे से, ताकि जब हम गुड़ डालेंगे तो ये जल्दी मेल्ट हो जाएगी। इस तरह से आप ये गुड़ को तोड़ लीजिए। तो इसे बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने देंगे। यहाँ कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुका है, तब इसमें हम 1.5 बड़े चम्मच यहाँ देसी घी डालेंगे। हलवा को आप जब भी बनाएं तो घी में बनाएं। और यहाँ घी अच्छे से यहाँ डाल दिए हैं और घी को अच्छे से यहाँ पे गर्म होने देंगे। तो ये देसी घी है। तो जब घी यहाँ गर्म हो चुका है तब इसमें जाएगा ये जीरा, आधी छोटी चम्मच जीरा है और जीरा को हल्का सा चटकने देंगे। यहाँ जीरा को ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इसे हल्का सा यहाँ पर हम चटकने देंगे इस तरह से चलाते हुए। तो जीरा चटक चुके हैं तब हम इसमें अपना ये अदरक डालेंगे। तो इस तरह से अदरक डाल के अदरक को हम घी में लगभग 1 से 2 मिनट तक ऐसे चलाते हुए भूनेंगे। जब आप पहले अदरक डालिएगा शुरू में तो अदरक थोड़ा सा चिपकेगा नीचे कढ़ाई में, उसके बाद फिर ये अपने आप ठीक हो जाती है। तो यहाँ पर मैं 1 से 2 मिनट तक अदरक को ऐसे भूनूंगी। तो जब तक अदरक वहाँ पे भुना रहा है तब तक हम यहाँ पे इसका पेस्ट बना लेते हैं चावल का। चावल में डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी, ये कलौंजी डालेंगे, यहाँ पे ये ड्राई फ्रूट डालेंगे और यहीं पर हम ये अपना गुड़ भी डाल देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो सभी को पता है कलौंजी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है सर्दी में। अदरक भी फ़ायदा करती है, हल्दी भी करती है और गुड़ भी करती है। तो ये बहुत ही ज़्यादा स्पेशल रेसिपी है। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा अदरक अच्छे से भुन चुका है। तब यहाँ पर हम अपना ये बनाया हुआ पेस्ट इसमें डाल देंगे चावल वाला और इस तरह से इसे हम चलाएँगे। यहाँ गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा, नहीं तो क्या है कि गुड़ नीचे से चिपक जाएगा। और अब हम इसमें यहाँ पानी डालेंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे पानी डाल सकते हैं, आपको गाढ़ा रखना है या पतला। तो यहाँ पर मैंने 1 कटोरी भर के पानी डाले थे इस तरह से और इसे अच्छे से मिला के अब हम गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। ये 1 मिनट के अंदर गुड़ मेल्ट होना शुरू हो जाता है। तो ये देखिए यहाँ हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है, देख सकते हैं। और जो चावल था वो पक्के भी बहुत ज़्यादा हो चुका है, ये देखिए। तो इस तरह से चलाते हुए हम चावल को लगभग 10 से 12 मिनट तक इसे अच्छे से पकाएंगे। तो 10 से 12 मिनट हो चुका है और हमारा हलवा देखिए कितना अच्छा से पक चुका है, देखिए। तो इस तरह से इसे चलाते हुए हम पकाएंगे और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, इससे बहुत अच्छा खुशबू आ रही है और ये बच्चे बड़े सभी को काफ़ी पसंद आती है। ये हलवा खाने में बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगती है।
तो इस तरह से हम इसे चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे हम गैस का फ्लेम हाई रखे हैं। तो यहाँ पर आधी छोटी चम्मच हम इलायची डाले थे, जो हम इलायची लिए थे उसे कूट के, और इस तरह से इसे चलाते हुए 1 मिनट तक और पका लेंगे, ताकि जो इलायची का फ्लेवर है इसमें अच्छे से आ जाए। तो ये देखिए, यहाँ पर हम इस तरह से चलाते 1 मिनट इसे पका लिए हैं। और अब यहाँ गैस को फ्लेम बंद करेंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पर हमारा हलवा ठंडा हो चुका है। तो ये देखिए कितना अच्छा है, एकदम थिकनेस टाइप से हलवा हमारा, एकदम गाढ़ा और देखने में भी बहुत ही ज़्यादा कलरफुल। तो इस तरह से हमारा हलवा बन चुका है, आप देख सकते हैं। तब इसे हम थोड़ा सा मखाना डाल के इस तरह से गार्निश कर लेंगे, ताकि जो देखने में ये थोड़ा सा अट्रैक्टिव लग सके। और यहाँ पे मैंने एक छोटी सी अदरक का पीस डाली और अदरक को बारीक बारीक काट के डाल दिए हैं। और हमारा स्पेशल सर्दी का हलवा बन के रेडी हो चुका है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, क्योंकि मुझे आपकी सपोर्ट चाहिए।